एक जंगल में एक कबूतर और एक तोता रहते थे। तोता बहुत घमंडी था। वह अपनी सुंदरता और रंग बिरंगे पंखों पर घमंड करता और हमेशा कबूतर का मजाक उड़ाता। आह, तोता हंसते हुए, तुम कितने साधारण दिखते हो। मेरे जैसे रंग बिरंगे पंख होते तो कितना अच्छा होता। कबूतर शांत रहता और कुछ नहीं कहता। वह मदद करने में यकीन रखता था। एक दिन जंगल में शिकारी आया और जाल बिछा दिया। तोता बिना देखे उसमें फंस गया। साथ होता घबरा कर, कोई है, मुझे बचाओ, मैं फंस गया हूं। कबूतर दौड़ता हुआ आया। उसने अपने चोंच और पंजों से जाल को काटा और तोते को आजाद किया। तोता शर्मिंदा होकर, मुझे माफ कर दो दोस्त। आज समझ आया कि दिखावा नहीं, दिल की अच्छाई सबसे बड़ी होती है। शिक्षा, मोरल, अहंकार नहीं, विनम्रता और मदद करने की भावना इंसान को महान बनाती है।